ho, ho, ho. Oh no! Okay. Oh no! Okay. Aha! Hello? Okay. Oh no! Oh my god!
अरे बेटा, कितनी गर्मी के बाद इतना अच्छा मौसम हुआ। हाँ हाँ बाबू, बहुत अच्छा मौसम है आज तो। और भाई हल्के, क्या हाल चाल है? हाँ ठीक हूँ। और सुनाओ चाचा, कैसे हो? अच्छा हूँ बेटा, अच्छा हूँ। मौसम के मजे ले रहा हूँ। हाँ, आज मौसम काफी अच्छा है। मैं भी चलता हूँ, कभी बारिश हो जाए। बाय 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 बेटा। बापू, मुझे लगता है कि बारिश होने वाली है। हाँ बेटा हाँ, चलो अंदर चलते हैं, कभी भीग जाएं। बाप रे बाप, कितना तेज तूफान है। हमारी भेड़ का क्या होगा?
अरे वाह बापू, मौसम तो और अच्छा हो गया। हाँ बेटा, अब अच्छा हो गया है मौसम। अरे यार, इंजन बंद हो गया, दोबारा से चालू करता हूँ। अरे बापू, देखो देखो, ट्रक फंस गया। चलो हेल्प करेंगे। अरे बेटा, क्या हो गया? ट्रक फंस गया है क्या? हाँ जी अंकल, ट्रक फंस गया है, प्लीज मेरी हेल्प कर दो। अरे बेटा, क्या करूँ? हाँ, हेल्प को बुलाते हैं। ठीक है चाचा, जल्दी फोन करो। हेलो। अरे बेटा, एक बार जल्दी आ जाओ, यहाँ पे प्रॉब्लम हो गया है। ठीक है चाचा, अभी आया मैं। हाँ जी चाचा, आ गया मैं। बताओ क्या करना है। अरे बेटा, एक बार ये ट्रक जरा निकाल दो, बहुत दिक्कत हो रही है इसे। ठीक है चाचा, निकालता हूँ। अरे बापू, यहाँ तो पूरा पानी भर गया। हाँ बेटा, यहाँ तो मिट्टी डलवानी पड़ेगी। रुको, चिंटू को फोन करता हूँ। अरे अरे, किसका फोन आ गया रे? हेलो, कौन बोल रहा है? अरे बेटा चिंटू, जल्दी से मिट्टी लेके आओ बेटा, यहाँ प्रॉब्लम हो गया है थोड़ा। अरे अरे चाचा, तुम टेंशन नहीं लो रे, मैं लेके आता है ना मिट्टी। ठीक है बेटा, जल्दी आना। बाय। अरे सुनो भाई सुनो, अंकल ने थोड़ा मिट्टी मंगवाया रे बाबा।
ठीक है मेरे भाई, अभी डालता हूँ। अरे लो भैया जी, मिट्टी लोड हो गया। थैंक यू भैया, थैंक यू। अच्छा चाचा जी, मिट्टी डाल दिया है, मैं चलता हूँ।
थैंक यू बेटा। ठीक है, आराम से जाना। बाय बाय। हाँ जी चाचा जी, आ गया मैं। लगता हूँ काम पे। ठीक है बेटा, जल्दी जल्दी कर दो, कभी दोबारा बारिश हो जाए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। बाय बाय।